Then a monstrous terror seized him, and his heart stood still. He could hear nothing, but it only lasted a minute. The next moment he felt his wings spread outwards. The wind rushed against his breast feathers, then under his stomach and against his wings. उस समय एक बहुत ही खतरनाक, एक बहुत ही भयानक डर ने उसे जकड़ लिया था और उसका जो हार्ट है वो लगभग स्टिल हो गया था, रुक गया था और कुछ समय तक वो कुछ भी सुनने में असमर्थ था। लेकिन ये कुछ थोड़े देर के लिए ही रहा और अगले ही मोमेंट उसने अपने पंखों को, अपने विंग्स को बाहर की तरफ फैलते हुए महसूस किया। हवा जो है उसके चेस्ट के फीदर्स को टच करते हुए फिर उसके पेट के नीचे से और फिर से उसके पंखों से टकराकर जा रही थी। He could feel the tips of his wings cutting through the air. He was not falling headlong now. He was soaring gradually downwards and outwards. अब हवा जो है उसके पंखों के एज को काटते हुए बाहर की तरफ निकल रही थी और वो बिल्कुल सीधा नहीं गिर रहा था। वो धीरे धीरे लगातार बाहर की तरफ उड़ान भर रहा था। He was soaring gradually downwards and outwards. He was no longer afraid. He just felt a bit dizzy. अब उसे बिल्कुल भी डर नहीं लग रहा था, लेकिन थोड़ा सा वो स्तब्ध था, वो कंफ्यूज था। फिर then he flapped his wings once and he soared upward. Ga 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 called her. His mother swept past him, her wings making a loud noise. He answered her with another scream. Then his mother flew over him, screaming. He saw his two brothers and his young sister flying around him, curveting and banking and soaring and diving. और इस तरीके से उसकी माँ आवाज़ निकालते हुए उसके पास से उड़ी। फिर उसने भी चीख निकाल कर, स्क्रीम करके अपने माँ के आवाज़ का जवाब दिया। फिर उसके फादर चीखते हुए उसके ऊपर से उड़े। उसके दोनों भाई बहन उछल कूद करते हुए बिना पंखों को हिलाए उड़ान भर रहे थे और पानी में डाइव कर रहे थे और उसके चारों तरफ उड़ते हुए देखे गए। Then he completely forgot that he had not always been able to fly and commended himself to dive and soar and curve and shrieking shrilly. अब वो बिल्कुल ही भूल गया था कि वो हमेशा उड़ान भरने में एबल नहीं था और वो बहुत ही ज़्यादा हैप्पीनेस के साथ चीखने लगा और डाइव लगाने लगा, इधर उधर मंडराने लगा और टेढ़ी मेढ़ी उड़ाने भरने लगा। He was near the sea now, flying straight over it, facing straight out over the ocean. He saw a vast green sea beneath him and little rides moving over it, and he turned his back sideways and cawed amusedly. अब वो ओशन के सरफेस के ठीक ऊपर जो है सीधा उड़ान भर रहा था और बिना किसी हेजिटेशन के वो ओशन के सरफेस को देख रहा था। उसने अपने नीचे बहुत ही वास्ट ओशन को देखा जिसमें कि बहुत छोटी छोटी वेव्स बन रही थी और अपने बीक को इधर उधर घुमाता हुआ वो खुशी से चीख रहा था। His parents and his brother and sister had landed on this green flooring ahead of him. और उसके पेरेंट्स, उसके भाई बहन उस ग्रीन ओशन के ग्रीन सरफेस पे पहले ही उतर गए थे। They were beckoning to him, calling shrilly. He dropped his legs to stand on the green sea. His legs sank into it. He screamed with fright and attempted to rise again, flapping his wings, but he was tired and weak with hunger, and he could not raise, exhausted by the strange exercise. His beak sank into the green sea, and then his belly touched it, and he sank no farther. He was floating on it, and around him his family was screaming, praising him, and their beaks were offering him scraps of dogfish. He had made his first flight. और अब उसके पेरेंट्स जो है उसे बुला रहे थे और
वह उड़ता हुआ समुद्र के सरफेस पे सीधा अपने टांगों की मदद से खड़े होने का प्रयास किया, लेकिन उसकी टांगें जो है समुद्र में धंस गई और वो डर गया, चीखने लगा और अपने पंखों को फड़फड़ाते हुए फिर से उड़ने का प्रयास किया, परंतु वह थक गया था। उसे भूख भी बहुत ज़्यादा लगी थी और भूख की वजह से वो बहुत कमज़ोर सा महसूस कर रहा था। उसने जो उड़ने की कसरत की थी उसकी वजह से और ज़्यादा वो थक गया था। उसके जो पैर थे समुद्र में धंस गए थे और उसका पेट समुद्र को टच कर रहा था, और लेकिन इससे ज़्यादा वो नहीं डूबा। अब वो इस समुद्र के सरफेस पे तैर रहा था और उसके चारों तरफ उसके जो फैमिली मेम्बर्स थे वो चीख चिल्ला रहे थे खुशी के मारे, और अपनी चोंच में डॉग फिश को दबा के उसको ऑफ़र कर रहे थे, और इस तरीके से सीगल ने अपनी पहली उड़ान भर ली थी। सो दिस इज़ ऑल अबाउट दिस चैप्टर। हैव अ गुड डे स्टूडेंट्स।